हेलो दोस्तों, स्वागत है आज की एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बहुत ही आसान तरीके से हाइड्रोलिक जैक बनाने वाले हैं, बहुत ही आसान तरीके से दोस्तों। और हम बनाते हैं हाइड्रोलिक जैक दोस्तों। उसके लिए हमें एक गियर मोटर यूज़ कर रहे हैं दोस्तों, देख लीजिए 100 RPM की गियर मोटर यूज़ करेंगे हाइड्रोलिक जैक बनाने के लिए दोस्तों। और दोस्तों इसको बनाने के लिए और एक बोल्ट की जरूरत पड़ेगी। दोस्तों इस बोल्ट को यहाँ से चिपकाएंगे, सिलेंडर की मदद से इसको टोपी को उड़ाएंगे और फिर हमारे एक इंजेक्शन की जरूरत पड़ेगी और इसमें हम इस बोल्ट को लगाएंगे इसके अंदर। और दोस्तों बिना देरी करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों इसको चिपका लेना है दोस्तों। तो दोस्तों हमने इसको चिपका लिया, बोल्ट को देख लीजिए आसान तरीके से, बहुत ही शानदार दोस्तों लग रहा है दोस्तों। देख लीजिए हमारा जैक हाइड्रोलिक जैक हाई पावर वाला है दोस्तों। ये गियर मोटर का यूज़ किया है हमने। और दोस्तों इसको हमने फिटिंग भी कर दिया है दोस्तों, देख लीजिए। हम इसको चला के बताते हैं कैसे वर्क करता है। और दोस्तों बहुत ही आसान तरीके से वर्क कर रहा है दोस्तों, देख लीजिए। तो दोस्तों हमारा हाइड्रोलिक जैक बनके तैयार हो चुका है दोस्तों, देख लीजिए इस प्रकार का हमारा हाइड्रोलिक जैक। दोस्तों इसका वर्क भी दिखाते हैं आपको कैसे वर्क करता है। दोस्तों देख लीजिए दोस्तों, इसको पकड़ना पड़ेगा यहाँ से दोस्तों, देख लीजिए। बहुत ही आसान तरीके से वर्क कर रहा दोस्तों, देख लीजिए।